ऊपर चाची की तरफ आई थी और ज़िरवा जो है, ज़िरवा को बहुत पसंद है पैरट, थोड़ी इनके साथ प्ले कर रही है। ज़िरवा आ जाओ, हो गिर गई। चलो उठ जाओ, हरीम इसको उठा दो, कोई बात नहीं, इधर आ जाओ। ये देखो आप इनके लिए आई हैं और आप अंदर जा रही हो। बहुत ज़बरदस्त, बहुत कलरफुल, फ्रोजी, ब्लू और वाइट। आप ये इस तरह बैठ के देख रही हो, बहुत पसंद है, काफ़ी प्यारे और खूबसूरत, बातें भी कर रहे हैं आपस में। नीचे मैं कुकिंग कर रही थी, आलू मटर कीमा बनाया हुआ था। नीचे जाके आप खाएंगे और मौसम देखें, मौसम चेक करें कितना खूबसूरत है, ज़बरदस्त। सूरज कितना प्यारा लग रहा है। आज सर्दी भी थी और धूप भी निकली हुई थी, आउट क्लास मौसम था। और देखें ज़िरवा अभी मुझे तंग कर रही। चलें ठीक है, अब नीचे जाते हैं, खाना खाते हैं और बाय बाय।